नमस्कार दोस्तों, मुगर मेडिसिन में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे 3 सायरप के बारे में जानकारी देना चाहता हूं जो कि आपकी सर्दी खांसी के लिए या एलर्जी के लिए सबसे ज़्यादा मात्रा में यूज़ की जाने वाली सायरप है। जो कि ये जो सर्दी खांसी है ये आम प्रॉब्लम है। ये आपको सर्दी हो या गर्मी हो या बारिश के सीजन में भी ये आपको कभी भी होती रहती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको इसे 3 सायरप के बारे में बताना चाहता हूं जो कि MBBS MD डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। और ये 3 सायरप सबसे ज़्यादा मात्रा में डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किए जाते हैं और इन 3 सायरप का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा मेडिकल शॉप पे या क्लिनिक पे भी इनका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो को आगे देखने से पहले चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको मेडिसिन के रिलेटेड और भी अच्छी जानकारी मिल सके। तो देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो की पहली सायरप लेते हैं या पहली मेडिसिन लेते हैं टस्क्यू DX सायरप। ये एक कॉम्बिनेशन दवा है। इसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यहाँ आने के समय ले सकते इसको। आँख से पानी निकलता है और गले की जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाता है। और इसके कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड 15 मिलीग्राम और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट 2 मिलीग्राम और फेनेरामाइन 5 मिलीग्राम आता है। और ये ब्लू क्रॉस कंपनी द्वारा बनाई जाती है। और इसकी MRP की बात करें तो ये 100 ml की बोतल आपको 90 से 100 रुपये में आपको कौन से भी मेडिकल शॉप पर इजीली मिल जाएगी। और इसका यूज़ करने से पहले कभी भी अपने डॉक्टर का सलाह जरूर लें, उसके बाद ही इसका सेवन करें। और इसके डोसेज के बारे में बात करें तो ये अडल्ट के लिए 10 ml दिन में 2 बार आप ले सकते हैं इसका डोज। और यूज़ करना है या इस्तेमाल करना है तो अपने डॉक्टर का सलाह जरूर ले, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करें। तो देखिए दोस्तों, अब हम अगली सायरप के बारे में बात करते हैं बेनाड्रिल सायरप। इसका इस्तेमाल सूखी खांसी के लिए किया जाता है और खांसी, सर्दी, गले में खराश जैसी कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यह सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाने वाली मेडिसिन है। या फिर दोस्तों, इसके कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें डाइफेनेरामाइन 14 मिलीग्राम और अमोनियम क्लोराइड 138 मिलीग्राम और सोडियम साइट्रेट 57 मिलीग्राम आता है। और इसमें इथेनॉल 95% आता है। इस दवा का इस्तेमाल बच्चों से लेकर बूढ़ों तक कोई भी कर सकता है, पर इसका कुछ क्वांटिटी रहती है, उसके हिसाब से ही लेना पड़ता है इसका डोज। बच्चों में अगर 2 से 5 साल के बच्चे हैं उनको 2.5 ml दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। और अडल्ट को 10 ml दिन में 2 से 3 बार इसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये खांसी के लिए सबसे अच्छी ब्रांड है और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है, जो कि आप खांसी के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब हम 3 नंबर वाली मेडिसिन के बारे में बात करते हैं टोसिम DMR सायरप। टोसिम DMR सायरप का इस्तेमाल खांसी का इलाज के लिए किया जाता है। यहाँ एक एलर्जी के लक्षण जैसे कि छींक आना, नाक बहना, आंखों से पानी आना, खुजली होना, सूजन होना और स्टिफनेस बीमारियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसके कॉम्पोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड आता है और सेट्रिजिन आता है, फेनिलेफ्रिन आता है, एम्ब्रोक्सोल आता है और सोडियम साइट्रेट भी इसमें आता है। और इसके मैन्युफैक्चरिंग के बारे में बात करें तो ये सिंचम लेबोरेटरी द्वारा बनाई जाती है। और इसकी MRP की बात करें तो ये 50 ml का सायरप आपको 75 रुपये में कौन से भी मेडिकल शॉप पर इजीली मिल जाएगा। और ये भी बहुत ज़्यादा चलने वाला ब्रांड है, जो कि मेडिकल शॉप पर आपको कौन से भी शॉप पर ये इजीली मिल जाएगा। तो दोस्तों, इन टैबलेट्स का यूज़ करने से पहले कभी भी अपने डॉक्टर का सलाह जरूर लें, उसके बाद ही इनका सेवन करें।